आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसे हार्मोन की जो आपको मर्द बनाता है ताकतवर पुरजोश और खुद दिमाग मर्द जी हां बात हो रही है टेस्टोस्टेरोन की डॉक्टर साहब मेरे अंदर ना ताकत है ना जोश और ना ही कुछ करने को दिल करता है सब कहते हैं मर्द बनो डॉक्टर साहब अब ही बताएं कि मैं क्या करूं नाजिर जो चीज तुम्हें मर्द बनाती है वो सिर्फ मूंछे या मर्दाना आवाज नहीं है बिल्कि वो तुम्हारे अंदर छुपा टिस्टस्टरोन है और यही है असली ताकत का राज दोस्तों अगर आपने इस वीडियो पर क्लिक किया है तो इसका मतलब है कि आप अपने जिसम में टिस्टेस्टेरोन लेवल बढ़ाकर हकीकी मर्द बनना चाहते हैं दोस्तों अब परेशान ना हो हम आपका वक्त बिल्कुल जयए नहीं करेंगे और ना ही हम आपको कोई गैर हकीकी रूटीन बताएंगे जिस पर आप अमल नहीं कर सकते सबसे पहले आपके लिए ये जानना जरूरी है कि टिस्टेस्टेरोन क्या है टिस्टेस्टेरोन एक मर्दाना हार्मोन है जो जिस्म में पट्ठे हड्डी जिनसी ताकत आवाज़ बालों और ख़ुद एतमादी को कंट्रोल करता है यही वो चीज़ है जो लड़के को मर्द बनाती है दोस्तों अब हर रोज सोशल मीडिया पर नित नए इश्तिहारात देखते होंगे जिनमें टेस्टेस्टरोन बूस्टर सप्लामेंट्स और खाने की अशिया आपको तजवीज़ की जाती है और चौंका देने वाली बात यह कि उनकी फ़रोख्त हज़ारों में नहीं बिल्कि रोज़ाना लाखों में होती है क्या अब जानते हैं ऐसा क्यों होता है क्योंकि हमारे गैर सेहतमंद ज़िंदगी की वजह से आज हम में से हर दूसरा शख्स इस हार्मोन की कमी का शिकार है और ये एक तश्वीशनाक सूरतहाल है आज का इंसान पुरानी नस्ल के मुकाबले बहुत कमज़ोर हो चुका है और दिन ब दिन मर्द अपनी मर्दांगी खोता जा रहा है यही वजह है कि आज हमारी नई नस्ल बहुत से मसाइल का शिकार है अब अब सवाल ये होगा कि डॉक्टर साहिब हमें कैसे पता चलेगा कि हमारा टेस्टेस्टरोन लेवल दिन बदल नीचे जा रहा है दोस्तों अब मुझे ये बताएं क्या आप भी दिन भर की थकन महसूस करते हैं क्या आपका मॉड हमेशा खराब रहता है क्या आपका कद बढ़ना बंद हो गया है और आप बहुत जल्द तनाव और परेशानी का शिकार हो जाते हैं आपको काम करने का दिल नहीं करता और अब चाहे जितना भी खाते हैं आपके जिस्म को लगता नहीं है आप शादीशुदा हैं और आपकी जिनसी सेहत भी बुरी तरह खराब है डॉक्टर साहब ये तो मेरे सब दोस्तों में हो रहा है तो इसका मतलब यह है कि हम सब कमज़ोर मर्द बनते जा रहे हैं बिल्कुल क्योंकि हम खाते कुछ और हैं और जीते कुछ और हैं दोस्तों अगर ये सब आपके साथ हो रहा है तो ये एक बड़ी अलामत है कि आपके जिसम में टेस्टेस्टेरोन की कमी है आपको ये सुनकर थोड़ा सा अजीब लगा होगा लेकिन ये हकीकत है याद रखें कि ये सब कुछ अचानक नहीं होता बल्कि जब भी हमारे जिसम में टेस्टेस्टेरोन लेवल कम होने लगता है तो हमारा जिसम हमें कोई ना कोई सिग्नल देता है कि हम दिन बदन अंदरूनी तौर पर कमज़ोर होते जा रहे हैं दोस्तों अगर आप इसे ठीक कर लें तो आपको हाई वैल्यू मर्द बनने से कोई नहीं रोक सकता दोस्तों ये एक ऐसा हार्मोन है जो हमारी जहनी और जिस्मानी सेहत दोनों पर असर अंदाज होता है टेस्टोस्टेरोन के बगैर इंसान का जिस्म जिंदा लाश की तरह होता है लिहाजा अगर आप अपनी सेहत के बारे में संजीदा हैं तो इस वीडियो को आखिर तक देखें क्योंकि ये वीडियो आपकी ज़िंदगी बदल सकती है आज हम आपको कुछ ऐसी टिप्स बताएंगे जिनके ज़रिए आप टिस्टेस्टेरोन को कुदरती तौर पर अपने जिस्म में बगैर किसी सप्लामेंट के बढ़ा सकते हैं जो आपको अल्फा मेल की शक्ल देगा इससे पहले कि हम अपने मौज़ू की तरफ बढ़ी हमेशा की तरह आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसी हैरत अंगेज़ वीडियोज़ अब तक पहुंचती रहें तो दोस्तों आइए बगैर किसी तख़ीर के इस वीडियो को शुरू करें मेरा नाम डॉक्टर एसिन है और आप देख रहे हैं डॉक्टर एसिन हेल्थी हमेशा टिप नंबर एक विटामिन डी और जिंक टेस्टोस्टेरोन की पैदाइश के लिए ये दोनों चीज़ें माइक्रोन्यूट्रिएंट्स बहुत अहम हैं अगर हम रोज़ाना जो खुराक खाते हैं इसमें उन अज्जा की कमी हो तो हमारा जिस्म दिन बदन कमज़ोर होने लगता है और आज की नौजवान नस्ल की खुराक ऐसी ही है यही वजह है कि आज के नौजवान 20 साल पहले के नौजवानों के मुकाबले में बहुत कमज़ोर हो चुके हैं उन्हें रात गए तक नींद नहीं आती और दिन भर उनका जिस्म थका हुआ रहता है लिहाजा इसे ठीक करने के लिए आपको दो चीज़ें करना होंगी नंबर एक सूरज की रोशनी में रहना रोज़ाना सुबह 20 से 25 मिनट तक सूरज की रोशनी में निकलें क्योंकि सूरज की रोशनी हमारे जिस्म को विटामिन डी फ़राहम करती है दोस्तों आप सुबह नौ बजे से पहले और शाम चार बजे के बाद सूरज की रोशनी में निकलें ये आपके लिए मुफ़ीद है सुबह नौ बजे के बाद और शाम में चार बजे से पहले सूरज की रोशनी से परहेज़ करना चाहिए इस दौरान अगर आप बाहर जाएं तो अपने चेहरे और सर को अच्छी तरह से ढांप लें क्योंकि दोपहर का सूरज बहुत तेज़ होता है और इस वक्त सूरज की शुआं बहुत खतरनाक होती है इसके अलावा आप अंडे दही मक्खन और देसी घी वगैरह खा सकते हैं ये विटामिन डी का बेहतरीन ज़रिया है अगर जिंक की बात करें तो इसकी कमी को पूरा करने के लिए आप ये तमाम चीजें खा सकते हैं जो आपको स्क्रीन पर नजर आती है अगर आप चाहें तो उनका स्क्रीन शाट ले लें ताकि आप उन्हें बाद में भूल ना जाएं। इसके साथ साथ अपनी रोजमर्रा की खुराक में लहसन और अदरक का ज्यादा इस्तेमाल करें नंबर दो मुतवाजन गज़ा दोस्तों अगर आप कुदरती तौर पर टिस्टेस्टेरोन को बढ़ाना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले अपनी मामूल की खुराक को तब्दील करना होगी और इसे टेस्टोस्टेरोन फ्रेंडली बनाना होगा बर्गर पिज्ज़ा फ़्रेंच फ्राइज और दूसरी तली हुई चीजें जो आपके जिस्म को दीमक की तरह खा रही हैं इन तमाम चीज़ों को आपको मुकम्मल तौर पर छोड़ना होगा दोस्तों मुतवाजन गज़ा का मतलब ये नहीं है कि आप सिर्फ सलाद खाते रहें बिल्कि इसका मतलब यह है कि आप अप अपने जिसम को सही मिकदार में मुनासिब गत फराहम करें आपको समझना होगा कि टेस्टेस्टेरोन एक ऐसा ताकतवर हार्मोन है जो आपके मसल्स दिमागी सेहत और तवानाई की सतह को कंट्रोल करता है ऐसे में अगर आप अपने मामूल की खुराक में प्रोटीन सेहत बख्श चिकनाई और फाइबर्स को शामिल करें तो ये हार्मोन क़ुदरती तौर पर बढ़ने लगेगा दोस्तों एक बात हमेशा याद रखें कि आपकी सेहत न सिर्फ आपके लिए बल्कि आपसे से लोगों के लिए भी बहुत अहम है तो अपना ख्याल रखना शुरू कर दीं सिर्फ मुतवाज़िन और सेहत बख्श ग़ज़ा खाएं और यक़ीन करें अगर आप सिर्फ़ अपनी ख़ुराक को सेहतमंद बनाते हैं तो आपको किसी भी किस्म के सप्लाम्स की जरूरत नहीं पड़ेगी और आपका जिसम मुकम्मल तौर पर तंदरुस्त रहेगा नंबर तीन दिमागी सुकून दोस्तों इसमें कोई शक नहीं कि मुतवाजन गज़ा लेने से आपके जिसमें टेस्टेस्टरोन बढ़ेगा लेकिन अगर आप स्ट्रेस लेना बंद नहीं करते हैं तो फिर चाहे आप कितनी ही सेहत बख्श गजा खाएं आप सेहतमंद नहीं रहेंगे क्योंकि स्ट्रेस आपके टेस्टोस्टेरोन को दीमक की तरह खा जाता है स्ट्रेस की वजह से हमारे जिस्म से कोर्टिसोल नामी हार्मोन खारिज होता है कोर्टिसोल हमारी मजमू सेहत को मुतासिर करता है हमारा टेस्टोस्टेरोन लेवल कम होने लगता है जिसकी वजह से जिसम में तोानाई की कमी मसल्स की कमजोरी और खुद एतमादी में कमी जैसे मसाइल पैदा होते हैं तो दोस्तों तीसरा काम जो आपको करना है वो ये है कि अपने दिमाग को मसरूफ़ रखें याद रखें कि तनाव किसी भी मसले का हल नहीं है बल्कि आप अपने दिमाग पर जितना ज्यादा दबाव डालेंगे इतना ही आप इस मसले में फंसते जाएंगे इसलिए खुद को मसरूफ रखना सीखें ये मत भूलें कि हर मसले का कोई ना कोई हल होता है जिसे आप पुरसकून रहकर ही जान सकते हैं दोस्तों स्ट्रेस से बचने के लिए मैं यहां कुछ बातें बता रहा हूं जिन पर अमल करके आप स्ट्रेस कम कर सकते हैं स्ट्रेस से बचने के लिए नेचर से करीब रहें सूरज की रोशनी में वक्त गुजारें अगर आपके करीब कोई पार्क है जहां हरियाली है तो ज्यादा से ज्यादा वक्त वहां गुजारें बैठे बैठे परिंदों की आवाजें सुनें। छोटे बच्चों के साथ ज्यादा से ज्यादा वक्त गुजारें अपने दिमाग को मसरूफ रखें यानी अपने काम पर तवज्जो दें सोशल मीडिया का इस्तेमाल कम करें और इन तमाम मवाद को देखना बंद करें जो अपने दूसरों से मवाजने का एहसास पैदा करते हैं दोस्तों आप उन बातों पर अमल करके देखें कुछ ही दिनों में आपका स्ट्रेस खत्म हो जाएगा नंबर चार द मसल फॉर्ज मेथड। दोस्तों फर्ज करें कि आप एक सोने की कामें हैं जहां हर तरफ सोना ही सोना है और अब जितना सोना चाहिए ले जा सकते हैं लेकिन आप नहीं जानते कि सोना वहां से कैसे निकालना है ऐसी हालत में क्या आप अमीर बन सकते हैं हरगिज नहीं बिल्कुल ऐसा ही कुछ हमारे जिस्म के साथ भी होता है रोज़ाना वर्जिश करने से जिस्म में छुपा हुआ टिस्टेस्टेरोन बाहर निकलता है यही वजह है कि जैसे ही आप वर्जिश शुरू करते हैं और आपका जिस्म खूबसूरत शक्ल अख्तियार करने लगता है तो अपना सिर्फ बाहर से बिल्कुल अंदर से भी खुद को ताकतवर महसूस करते हैं दोस्तों एक बॉडी बिल्डर से हर कोई डरता है क्योंकि इसका ताकतवर जिस्म उसके आला टिस्टेस्टेरोन लेवल की अक्कासी करता है तो दोस्तों वर्जिश और रोज़ाना की वर्जिश आपके अंदर छुपा हुआ सोना बाहर ले आएगी जैसे जैसे आपके मसल्स बढ़ने लगेंगे आपके टेस्टेस्टेरोन की सतह भी बढ़ेगी इसलिए रोज़ाना 20 से 25 मिनट वर्जिश करें क्योंकि ऐसा करने से आपके जिस्म में टिस्टेस्टेरोन कुदरती तौर पर बढ़ना शुरू हो जाएगा आप जितनी ज्यादा वर्जिश करेंगे इतना ही आपके मसल्स में इजाफा होगा और आपके दिमाग को यह सिग्नल जाएगा कि आपको अभी और ज्यादा टेस्टेस्टेरोन की जरूरत है और आपका जिस्म इसे ज्यादा से ज्यादा मिकदार में पैदा करेगा अगर आपको यकीन नहीं आ रहा है तो अगले चंद दिनों तक सिर्फ लिफ्टिंग और दौड़ने की वर्जिश करें और नतयज देखें नंबर पांच नफसानी ख्वाहिशात पर काबू रखें दोस्तों अगर आपको अपनी नफसानी ख्वाहिशात पर काबू नहीं है और आप इन ख्वाहिशात को पूरा करने पर मजबूर हो जाते हैं तो आपका टेस्टस्टरोन दिन ब दिन कम होता जाएगा और एक वक्त ऐसा आएगा कि यह मुकम्मल तौर पर खत्म हो जाएगा इसलिए इन बुरी आदतों से छुटकारा हासिल करें जो आज खुद आपको तबाह कर रही है चाहे वो मुश्त जनी हो या फोश मवाद देखना ये आपको अंदर से कमजोर कर रही है और अगर आपने इसे नहीं छोड़ा तो न सिर्फ आपकी दुनिया बल्कि आपकी आखरत की जिंदगी भी बर्बाद हो जाएगी तो दोस्तों अपने नफस पर काबू रखना सीखी और ऐसा करने के लिए नमाज जिक तिलावत और मुराकबा बेहतरीन जरिया है क्योंकि ये आपको अंदर से मजबूत बनाता है इसके अलावा हर वो दुआ करें जो आपको रूहानी तौर पर ज़्यादा से ज़्यादा मज़बूत करे आप जितना ज्यादा मज़हब से जुड़ेंगे इतना ही आप अप अपनी रुको मज़बूत कर सकेंगे आपकी नफसानी ख़्वाहिशात पर आपका काबू होगा और जब आपका नफस आपके काबू में होगा तो आपका टेस्टोस्टेरोन लेवल कभी नीचे नहीं जाएगा क्योंकि जिसकी आंखें और दिल साफ होते हैं वो जिसमानी और रूहानी तौर पर मज़बूत होता है इसलिए आज ही अपनी तमाम बुरी आदतें छोड़ी और नई जिंदगी का इस्तेबाल करें डॉक्टर साहब, आज से मैं टेस्टेस्टेरोन मेशन पर हूं अब मुझे अपनी मर्दांगी वापस लानी है और मर्द बन के जीना है दोस्तों मर्द होना एक नेमत है मगर मुकम्मल मर्द बनने के लिए इल्म अमल और सेहत ज़रूरी है टेस्टस्टेरोन को संभालो अपनी ताकत को वापस लाओ और ख़ुद को बेहतरीन मर्द बनाओ दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको आज की वीडियो जरूर पसंद आई होगी और इस वीडियो में आपने बहुत सी नई चीजें सीखी होंगी और इस वीडियो को देखने के बाद आप अपने जिसम में टेस्टेस्टेरोन लेवल को कुदरती तौर पर बढ़ा सकेंगे आइए इस वीडियो को यहीं खत्म करते हैं अगर आपने यहां तक वीडियो देखी है तो वीडियो को लाइक जरूर करें अगर आप नए हैं और आपने पहली बार वीडियो देखी है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के निशान को दबाएं ताकि आपको तमाम वीडियोस की इत्तला पहुंचती रहे इसके साथ ही मैं डॉक्टर एसन आपको इस वादे के साथ अलविदा कहना चाहता हूं कि मैं एक नई और बहुत अच्छी वीडियो के साथ आपसे दोबारा मिलूंगा तब तक अपना ख्याल रखें हंसते रहें मुस्कुराते रहें हर रोज कुछ नया सीखते रहें ताकि आप रहें हेल्थी हमेशा अल्लाह हाफिज